बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज के आपके लेक्चर में, प्रोग्रामिंग फंडामेंटल के लेक्चर में, हम डिस्कस करेंगे फंक्शन ओवरलोडिंग। बाय द नेम हमें खुद ही समझ आ जाती है कि फंक्शन ओवरलोडिंग मींस ऑलरेडी अगर हमारे पास कोई फंक्शन हो तो उसको ओवरलोडिंग, उस जैसा एक और फंक्शन हमने लोड कैसे करना। सो दिस इज जस्ट वन ऑफ द कॉन्सेप्ट्स, इट्स नॉट समथिंग जो आपको मैंडेटोरी यूज करनी है, बट इन सी प्लस प्लस हमें ये पता होना चाहिए कि फंक्शन ओवरलोडिंग क्या है और कैसे इसको हम यूज कर सकते हैं। सो लेट्स प्रोसीड टू द स्लाइड्स। इन सी प्लस प्लस टू और मोर फंक्शंस कैन शेयर द सेम नेम एज लॉन्ग एज देयर पैरामीटर डिक्लेरेशंस आर डिफरेंट। In this situation, the functions that share the same name are said to be overloaded, and the process is referred to as function overloading. So what this means is, C++ में अगर हमारे पास दो functions हो, वैसे तो हम एक function का जो नाम रखते हैं या एक variable को declare करते हैं, किसी चीज को भी declare करते हैं तो उसका हम एक नाम रखते हैं, दूसरे का हम same नाम नहीं use कर सकते। अगर हम उसका सेम नाम यूज करेंगे तो आइदर वो सेम फंक्शन दोबारा डिक्लेयर हमसे हो जाएगा वो वेरिएबल या इंटीजर, या आइदर इट विल बी एन एरर। अगर हम इंटीजर ए एक दफा डिक्लेयर करते हैं तो सेकंड लाइन में अगर मैं इंटीजर ए दोबारा डिक्लेयर करूंगा तो इट विल बी एन एरर। हाउ? बिकॉज द प्रोग्राम विल से ऑलरेडी द वेरिएबल ऑफ दिस नेम इज डिक्लेयर्ड, बट इन द केस ऑफ फंक्शंस वी कैन हैव functions with the same name in order so that हमारे function के input parameters different है। अगर हमारे पास एक function है with input parameter called string name, I can have the same function called details with input parameter that is integer age or a float, तो the input parameters should be different. Or for example, I have a function called details and its input parameter is string name, and then I can have another function with the input parameters string name and string age, so that will be two different functions. Mere paas ek ke paas ek input parameter, dusre ke paas two input parameters. So this is function overloading, and I'm going to explain this more with the help of examples. Right now we're still going to study some of the theory part of this topic. So let's go to the next slide. To see why function overloading is important, consider three functions defined by the following C subset: ABS, LABS, and FABS. So ABS returns the absolute value of an integer, LABS returns the absolute value of a long, and FABS returns the absolute value of a double. Although these functions perform almost identical actions in C, three slightly different names must be used to represent these essentially similar tasks. So what this example is saying, ye tino same kaam kar rahe, they're returning the value of, this is returning the value of an integer, this is returning the value of a long, and this is returning the value of a double. So technically they're just returning values, magar hum inke same names nahi use kar sakte, because this is these three functions cannot use the same names because of the rule. Agar ek function ka ek naam hoga, dusre function ka wo naam nahi ho sakta, unless we add input parameters that vary. So because these functions have no input parameters, we added L to the first and F to the third function. So is tarah we can't use the same functions. So yahan pe main ye explain kar raha hu ki ye tino functions ek hi kaam kar rahe hain, ye value, absolute value ko return kar rahe hain, but we cannot use the same names. We have to change the names because they use no input parameters. So this is an example of function overloading. In the next slide, function overloading, iski definition dekhen, it is the process of using the same name for two or more functions. The secret to overloading is that each redefinition of the function must use either different types of parameters or different numbers of parameters.
सो व्हाट दिस लाइन मीन्स के अगर मेरे पास एक फंक्शन है कॉल्ड डिटेल्स, उसके अंदर अगर मेरा एक पैरामीटर है स्ट्रिंग नेम, तो दूसरा अगर मैं फंक्शन डिक्लेयर करूं डिटेल्स, इट शुड बी आइदर ऑफ द इंटीजर टाइप और एनी अदर टाइप अदर देन स्ट्रिंग. सेकेंड इज डिफरेंट नंबर ऑफ पैरामीटर्स. दैट मीन्स अगर मैं एक फंक्शन डिक्लेयर करता हूँ कॉल डिटेल्स, उसके अंदर अगर मैं एक इनपुट पैरामीटर रखता हूँ स्ट्रिंग नेम, तो दूसरा अगर मैंने आइडेंटिकल फंक्शन बनाना है तो इट शुड बी स्ट्रिंग नेम एंड अनदर इनपुट पैरामीटर ऑफ एनी टाइप. सो नंबर ऑफ पैरामीटर्स और टाइप्स ऑफ पैरामीटर्स, दीज आर द टू थिंग्स दैट मैटर हियर. द की टू फंक्शन ओवरलोडिंग इज अ फंक्शंस आर्ग्यूमेंट लिस्ट. A function's argument list is known as its signature. For example, हमारे function का signature वो होता है जिससे function की declaration हम जिसको कहते हैं. Just like a declaration, जैसे हम एक integer को declare करते हैं किसी भी variable को, उसी तरह हमने function को declare करना होता है. तो different types of arguments के examples देखिए. So first हमारा function है void print, और इसका इनपुट पैरामीटर है एक इंटीजर टाइप ए. दूसरा हमारा फंक्शन है, इट हैज द सेम नेम. बिकॉज इट हैज द सेम नेम, इसका मतलब हम फंक्शन ओवरलोडिंग कर रहे हैं. व्हाई दिस इज वैलिड, बिकॉज वॉइड प्रिंट के आगे इसका इनपुट पैरामीटर है डबल डबल बी. एंड द थर्ड इज वैलिड बिकॉज आगे इसका इनपुट पैरामीटर है कैरेक्टर सी. तो इनके तीनों के इनपुट पैरामीटर के टाइप्स डिफरेंट है. Here we see different types of parameters are valid. So, यहाँ पे हम देख रहे हैं इनके input parameters. पहले का type integer है, दूसरे का double, तीसरे का character. इसी तरह second is, the second thing that we are focusing on is the different number of parameters. यहाँ पे हम देख रहे हैं हमारे पास एक function है जिसका नाम है void area. हमारा area पहले हमारे फंक्शन का पैरामीटर है फ्लोट आर, विच मीन्स फ्लोट रेडियस. यहाँ पे हमने उसका रेडियस लेना है. उसके बाद वॉइड एरिया, उसके पास फ्लोट की लेंथ भी है और फ्लोट की ब्रेथ भी है, फ्लोट एल एंड फ्लोट बी. एंड द थर्ड वन इज एरिया, फ्लोट एरिया, फ्लोट ब्रेथ एंड फ्लोट सी, वट एवर. सो यहाँ पे हम देख रहे हैं, हम डिस्कस कर रहे थे कि either the function's types of parameters should be different or either the function's number of parameters should be different. So in this example we see this is function overloading a function with the same name but different number of parameters. So this one has one parameter. You see inke types different nahi hai. Yahan pe hamare parameter ka type tha integer, double and character, magar yahan hamare input ke parameters sare float hi hai. But the number of parameter आर डिफरेंट. यहाँ पे एक फ्लोट है, यहाँ पे दो फ्लोट है, यहाँ पे तीन फ्लोट है, जिससे हमारा कंपाइलर इन फंक्शन को डिफ्रेंशिएट कर सकता है. सो दिस इज फंक्शन ओवरलोडिंग. इफ टू फंक्शन हैव द सेम नंबर एंड टाइप्स ऑफ आर्ग्यूमेंट्स इन द सेम ऑर्डर, दे आर सेट टू हैव द सेम सिग्नेचर. देयर इज नो इम्पोर्टेंस टू देयर वेरिएबल नेम्स. सो हम ये देख रहे हैं, अगर आप ये समझ रहे हैं कि मैं एक फंक्शन बनाऊंगा लेकिन उसके वेरिएबल नेम्स चेंज कर दूंगा, तो दिस इज नॉट कंसिडर्ड करेक्ट इन फंक्शन ओवरलोडिंग इन सी प्लस प्लस. दे विल बी कंसिडर्ड एज हैविंग द सेम सिग्नेचर, एंड सेम सिग्नेचर आई टोल्ड यू इज द सेम एज द सेम डेक्लेरेशन. अगर हम इंट ए करते हैं एंड नीचे इंटीजर बी करते हैं तो डेक्लेरेशन में ये वैलिड है, बट इन दिस फंक्शन सिग्नेचर इट्स इनवैलिड. अगर मैं एक वॉइड प्रिंट करके उसके एक इंटीजर एक इनपुट पैरामीटर रखता हूँ इंटीजर एक्स, दूसरा इनपुट पैरामीटर रखता हूँ फ्लोट वाई, देन अगर मैं फंक्शन ओवरलोडिंग करके सेम फंक्शन बनाऊं वॉइड प्रिंट इंटीजर पी एंड फ्लोट क्यू, यहाँ पे आप देख लें इस फंक्शन में सिर्फ और सिर्फ चेंजेस हैं वेरिएबल्स. सो इस केस में दिस इज इनवैलिड इन फंक्शन सिग्नेचर. दिस इज कंसिडर्ड एज अ सेम फंक्शन एंड इट्स अगेंस्ट द रूल ऑफ फंक्शन ओवरलोडिंग, एंड दिस विल बी considered to be incorrect. Calling overloaded functions. Overloaded functions are called just like ordinary functions. तो calling में इनके कोई difference नहीं है. जैसे कि हम ordinary functions को call करते हैं, the signature determines which function among the overloaded function should be executed. तो
हमारे हम जब अपने एक फंक्शन को कॉल करते हैं, हमने जिस फंक्शन को कॉल करना है उसके सिंटैक्स के मुताबिक, अगर हमने जिस फंक्शन को कॉल करना है उसके अंदर 3 पैरामीटर्स हैं, 2 पैरामीटर्स हैं, 1 पैरामीटर है और इट हैज नो पैरामीटर एट ऑल, हम उसके सिग्नेचर के मुताबिक उसको कॉल करेंगे. अब अगर मैं print 3 करूंगा, दैट मीन्स आई एम कॉलिंग द फंक्शन विद दैट्स टेकिंग द पैरामीटर एज एन इंटीजर. अगर मैं इंट बी विद कोट्स करूंगा, दैट मीन्स आई एम कॉलिंग, लेट मी शो यू दिस वन विद द कैरेक्टर सी. तो अगर मैं प्रिंट के साथ इसके अंदर एक इंटीजर इन पास कर दूंगा, तो इट्स गोइंग टू कॉल दिस फंक्शन, इस फंक्शन के कोड में जो भी लिखा होगा. अगर मैं उसके अंदर एक कैरेक्टर इनपुट दूंगा प्रिंट के फंक्शन में, तो इट्स गोइंग टू कॉल दिस फंक्शन, इसके अंदर जो भी टास्क होगा इट्स गोइंग टू परफॉर्म इट. सो दिस इज हाउ कॉलिंग ओवरलोडेड फंक्शन इज डन. ओके, आई डोंट थिंक द रेस्ट यू गाइज नीड. I'm going to provide you with the slide. So the rest isn't important. Let's just go directly to the implementation part. Okay. Let's go to our examples. So I'm going to erase these examples. Void display. Let's erase everything and let's just use the display ones. यहाँ पे लेट मी जस्ट इन माई इंट आई हैव अ फंक्शन इन माई मेन आई हैव अ फंक्शन कॉल्ड डिस्प्ले और डिस्प्ले का वॉइड टाइप है और ये फंक्शन क्या कर रहा है, इट्स जस्ट गोइंग टू सी आउट सी आउट हेलो गाइस ऑन द स्क्रीन. सो लेट मी रन दिस. ओके, सो व्हेन आई रन दिस प्रोग्राम इट्स गोइंग टू आउटपुट हेलो गाइस ओनली. दैट मीन्स आवर फंक्शन इज रनिंग परफेक्टली. नाउ अब हम इसमें फंक्शन ओवरलोडिंग के एग्जांपल्स करते हैं. ओके, सो हमारा पहला फंक्शन हो गया आई कांट राइट अ फंक्शन कॉल्ड डिस्प्ले विद सिंपली नो पैरामीटर बिकॉज इट्स गोइंग टू डू एग्जैक्टली व्हाट दिस वन डस. अब लेट्स सी इफ आई टाइप दिस इंटीजर दिस फंक्शन एंड सी व्हाट द कंपाइलर सेज फॉर अस. लेट मी रन दिस, तो आपको एरर दिखाता हूं मैं क्या आएगा. So the error is in function void display, redefinition of void display. So आपको समझ आ जाती है कि this function cannot be overloaded without changing the parameter. But if I add integer a and then hello guys, let's just remove this. And then I can output A. So instead of पहले मैं display को simply run करता हूँ, पहले check करते हैं ये error दे रहा है या नहीं. So it's giving us no error. The display function is called. इसको पता चल गया कि it's going to have to display this function because this one इस function के syntax में एक integer pass होता है. So it knows to run this function. और अगर मैं इस डिस्प्ले को चेंज करके इसमें कोई इनपुट दे दूं लाइक 8 एंड देन आई रन द फंक्शन, व्हाट विल द प्रोग्राम, व्हिच कोड विल द प्रोग्राम एग्जीक्यूट, इट्स गोइंग टू एग्जीक्यूट दिस कोड. व्हाई? बिकॉज द सिग्नेचर ऑफ दिस फंक्शन इंक्लूड्स अ इंटीजर टू बी पास. तो हम जब डिस्प्ले के साथ एक इंटीजर पास करेंगे, इट्स गोइंग टू रन द कोड दैट्स इनसाइड दिस फंक्शन व्हिच इज हेलो गाइस एंड डिस्प्लेइंग द value which is a. So hello guys 8. So ek example hogi. Second of all,
Okay, so now I created another function called display, but it's taking two input parameters. Hello guys, A and B. So isme kya difference aa rahi hai? The difference of numbers. So the number of, let me type here, number of parameters. Because the number of parameters, अब यहाँ पे integer type तो हमने use कर ली है, but since there are two types of integers, since there are two types of two times integers, इसलिए we can use this. So types नहीं है, they are of the same type, but the quantity is two. That means the number of parameters वाला portion इधर apply हो रहा है. उसके बाद if I create another void display, actually let me just copy paste this copy. अब यहाँ पे आप देख रहे हैं, I am still using display, but I am going to use a string instead, string A. So these are the four types. यहाँ पे instead of an integer, I am passing a string. So still this is a valid function. So first is of the ye example ho jati hai same function, but okay, so these two functions have the different types of input parameters. This one is integer, this one is string, so this is going to be valid. Uske baad this one has two input parameters, so it's of the same type. Okay, ispe do, since we see integer type ka pehle hi use ho chuka hai, लेकिन यहाँ पे हमने इंटीजर को दो दफा डिक्लेयर किया है, दो दफा इस सिग्नेचर में हम इनपुट पैरामीटर्स ले रहे हैं. तो मैं इस एग्जांपल में दिखाता हूँ कैसे. सो इफ आई यूज डिस्प्ले 8 एंड डिस्प्ले 10, सो इट्स गोइंग टू, लेट्स रन द फंक्शन, वी आर गोइंग टू सी दैट इट्स गोइंग टू रन दिस स्पेसिफिक कोड. वाई इट्स रनिंग 8, हेलो गाइस, 8 एंड 10. इससे हमें पता चल जाता है कि ये कोड एग्जीक्यूट हुआ है बिकॉज ऑफ द फंक्शन सिग्नेचर. इस फंक्शन के सिग्नेचर में दो इंटीजर्स चाहिए, इसको दो इंटीजर्स चाहिए ताकि वो ये वाला कोड रन कर सके, इसलिए इट्स अ वैलिड फॉर्म ऑफ फंक्शन ओवरलोडिंग. सो यू गाइज गेट द पॉइंट. लेट मी गो बैक हियर थ्रू आर एग्जाम्पल. We were able to deduce that functions can be overloaded with either different types of parameters or different number of parameters. Different types and different number. Let's see here. यहाँ पे हम देख रहे हैं, this is considered as different types, and this is considered as number of different input parameters or the same. They can be same as long as they have different numbers. यहाँ पे दो दफा इंटीजर है, और इसी तरह यू कैन ऐड इंटीजर, स्ट्रिंग, व्हाटएवर, इट जस्ट शुडंट मैच अनदर फंक्शन कंप्लीटली. सो दिस इज फंक्शन ओवरलोडिंग. इफ यू गाइस हैव एनी क्वेश्चन रिगार्डिंग दिस, प्लीज लीव इन योर कमेंट्स. आई एम गोइंग टू अपलोड दिस. थैंक यू, अल्लाह हाफिज़.